तो हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले जो हमारे पास मोबाइल फ़ोन है पोको C55 मोबाइल फ़ोन और दूसरा जो मोबाइल फ़ोन है पोको M6 Pro 5G मोबाइल फ़ोन। इन दोनों में करने वाले हम साउंड कंपैरिजन देखेंगे, किसका क्या साउंड, कैसी क्वालिटी है, साउंड की क्वालिटी देखेंगे और क्या क्या फीचर्स इसमें सिमिलर्स हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि मैं आपको बता दूँ, पोको C55 का जो प्राइस है वो हमें मिल जाता है 6,649 रुपये का। ये अगर इस टाइम का प्राइस है, बिग बिलियन डे सेल चल रही है उसका। और यही पोको M6 Pro का प्राइस है 10,000 रुपये का। उसके बाद हम बात करें इसके अंदर रैम में, तो दोनों में 464 की रैम है जो आपको मिल जाती है। प्रोसेसर के बारे में बात करें, पोको C55 में आपको मीडियाटेक हेलो G85 मिलता है। वहीं हम पोको M6 Pro की बात करें तो उसके अंदर आपको स्नैपड्रैगन 4 Gen 1 मिल जाता है। और इसके साथ आप बात कर लेते हैं हमारे फ़ोन के जो साउंड है उसके कंपैरिजन के बारे में। तो फटाफट मैं क्या करता हूँ, आपको मैं बता दूँ, इसके अंदर आपको सिंगल साउंड मिलता है, ड्यूअल साउंड का ऑप्शन इसके अंदर नहीं है। तो दोनों में ही नीचे साइड साउंड है, ऊपर कोई भी साउंड नहीं है। ऊपर वगैरह सेंसर वगैरह है पर साउंड नहीं है। अब आ जाते हैं वीडियो के अंदर। तो फटाफट मैंने यूट्यूब पे वीके टेक टीवी जो चैनल है हमने उसे कर लिया है सर्च। वीके टेक टीवी को सर्च करने के बाद अब हम क्या करेंगे, बारी बारी से इसमें जो है साउंड प्ले कर देंगे और देखेंगे किसकी क्या साउंड क्वालिटी है। तो पहले हम पोको C55 की साउंड क्वालिटी देख लेते हैं, कैसी क्या उसके अंदर क्वालिटी है। और आप भी साउंड सुनिएगा और अपना ओपिनियन हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो फटाफट मैं जो ये साउंड है इसको कर लेता हूँ प्ले। हमारा जो पोको C55 है उसका जो साउंड है वो हम कर लेते हैं प्ले। अब आ जाते हैं हमारे जो दूसरा फ़ोन है पोको M6 Pro 5G मोबाइल फ़ोन। अब हम उसका साउंड टेस्ट कर लेंगे। अभी हमने पोको C55 का साउंड सुन लिया था। अब पोको M6 Pro का जो है साउंड हम सुन लेंगे और देख लेंगे कैसी क्या साउंड क्वालिटी है। तो आप भी इसका साउंड सुनिएगा और बताइएगा कैसा क्या साउंड है। पोको M6 Pro का साउंड अब हम कर लेते हैं प्ले। तो कैसा रहा आपको पोको M6 Pro 5G मोबाइल फ़ोन का साउंड? दोनों में से किसका साउंड आपको ज़्यादा बढ़िया लगा? मैं अपना ओपिनियन बताऊँ तो मुझे जो है हमारा जो पोको C55 है इसका साउंड थोड़ा-सा दबा हुआ लग रहा है, M6 Pro का थोड़ा ब्राइट लग रहा है। अब दोनों बारी-बारी से सुन रहे हैं, इस वजह से थोड़ा-सा मुझे मिसलीड हो गया है। अब एक बार और मैं इसका जो साउंड है सुनूँगा और मैं बारी-बारी से दोनों को साथ में ही प्ले करूँगा और फिर आप भी सुन के बताइएगा कि कौन-सा साउंड बढ़िया है। अगर आपको कोई भी साउंड अच्छा लगा हो तो वो कमेंट बॉक्स में भी बता दीजिएगा। तो अब मैं फटाफट बारी-बारी से जो है दोनों सॉन्ग्स को प्ले कर लेता हूँ, साउंड को बारी-बारी से प्ले कर लेता हूँ। पहले देख सकते हैं मैंने पोको C55 का साउंड प्ले कर दिया है और अब पोको M6 Pro का।
मुझे तो दोनों ही फ़ोनों का साउंड अच्छा लगा और दूसरी बार मैंने साउंड सुना, मुझे कोई ज़्यादा इसमें अंतर नहीं दिखा दोनों ही फ़ोन के साउंड्स में। दोनों की साउंड क्वालिटी अच्छी है, सिंगल साउंड के साथ हमारा जो ये दोनों फ़ोन आते हैं। आपको कौन-सा साउंड अच्छा लगा हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा, कौन से फ़ोन का साउंड आपको ज़्यादा बेहतर लगा। तो हेलो फ्रेंड्स, तो ये वीडियो कैसी लगी आपको हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। बाकी ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए हमारे चैनल से जुड़ जाइए। वीडियो को कर लीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। बाकी मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, भारत माता की जय।